أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له إن أصدق الحديث كتاب الله وأحسن الهدي هدي محمد وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار وقال الله تعالى وما لكم لا تقاتلون في سبيل الله والمستضعفين من الرجال والنساء والولدان الذين يقولون ربنا أخرجنا من هذه القرية الظالم أهلها واجعل لنا من لدنك وليا واجعل لنا من لدنك نصيرا وقال الله تعالى محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراء ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما اللہ تعالیٰ بندوں کو ہر دور میں آزماتا رہا ہے اور آزماتا رہے گا، یہ سلسلہ تا قیامت چلتا رہے گا، حتیٰ کہ امام مہدی کے دور میں جب زمین اپنے خزانے اگل دے گی، آسمان اپنی بارشیں برسا دے گا، نہ زمین اپنی فصلوں میں سے کچھ رکھے گی، نہ اپنی خزانوں میں سے کچھ ریزرو کرے گی، نہ آسمان اپنی بارش میں سے کچھ روکے گا نہ ریزرو کرے گا، ہر طرف خوشحالی ہی خوشحالی ہوگی اور پوری دنیا میں کوئی کچا پکا مکان ایسا نہیں رہے گا جہاں پہ اللہ کا دین داخل نہ ہو جائے۔ اس وقت بھی یہ آزمائش کا سلسلہ نہیں رکے گا، اس کے بعد پھر دجال کو اللہ تعالیٰ ڈھیل دے دے گا اور دجال خروج کرے گا اور پھر اللہ تعالیٰ دوبارہ آزمائے گا۔ احسب الناس ان یترکوا ان یقولوا آمنا وهم لا یفتنون، کہ ساری دنیا کے ہر کچے پکے گھر میں ایمان والے یا ایمان کا دعویٰ کرنے والے تو داخل ہو گئے، اب اللہ تعالیٰ دیکھے گا، اب بتاؤ کون سچے دعویٰ کرنے والے ہیں۔ یہ بھوک افلاس ہے ایک طرف، اور ایک طرف یہ دجال نکل آیا ہے جو دنیا کی ساری نعمتیں لے کر آ گیا، اب مانو۔ جب امام مہدی کے پاس ساری نعمتیں تھیں تو تم اس طرف ہو گئے تھے، اب ان کے پاس کچھ نہیں، دجال کے پاس سب کچھ ہے، بتاؤ کس کو مانتے ہو؟ رب اپنی خواہش نفس کو مانتے ہو، دنیا کے وسائل کو مانتے ہو، یا اپنے رب کو مانتے ہو؟ توکل کرنے والوں میں سے ہو۔ ساری دنیا کے لوگ، زیادہ تر لوگ خواہشوں کو پوجنے والے نکلیں گے، دجال کو خدا مان لیں گے، نعوذ باللہ من ذالک۔ یہ سلسلہ چلتا رہے گا، چلتا رہے گا، چلتا رہے گا، اور کچھ لوگوں کو اللہ امان دے چکا ہوگا اور وہ دجال کے فتنے سے بھی محفوظ رکھ دیے گئے ہوں گے، کہ جو لوگ اللہ تعالیٰ کی طرف سے غزوہ ہند لڑیں گے، اللہ تعالیٰ کی طرف سے یروشلم کو فتح کریں گے، اللہ نے ان کو امان دے دی ہوگی کہ اس کے بعد انہیں کوئی فتنہ بھی نہیں چھو سکے گا، خلوص کے ساتھ جنہوں نے لڑی ہوگی، کہ دجال بھی ان تک نہیں پہنچ سکے گا۔ اللہ تعالیٰ انہیں خاص جگہ پہ، حدیث شریف میں جسے مدینہ کہا گیا ہے، ضروری نہیں ہے کہ مدینہ منورہ ہو، مدینہ منورہ بھی ایسی جگہ ہے کہ جہاں پہ امان ہوگا، لیکن اللہ چاہے تو کسی اور جگہ کو بھی اس کے لیے اسائن کر سکتا ہے، لیکن وہاں پہ بھی اللہ نے آزمانے کا سلسلہ رکھا ہوگا۔ دجال اپنا گرد زمین پہ مارے گا، مدینہ کے اندر بھی جو منافق کافر ہوں گے
उसकी तरफ लपक के आ जाएंगे। मदीना के अंदर भी अगर मुश्किल अफलास या आजमाइश आएगी तो वहाँ से भी लोग लपक के दज्जाल की तरफ दे जाएंगे। असल अमान की जगह ईमान है। तो आज का दौर हो या पिछला दौर हो, अल्लाह की तरफ से आजमाइश का सिलसिला जारी रहा है और जारी रहेगा। जब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम दावत लेकर फिरौन के पास गए, हल अता का हदीस मूसा इज़ नादाहु रब्बुहु बिलवादिल मुकद्दस तुआ इज़हब इला फिरौन इन्नहु तगा फ़कुल हल लका इला अन तज़क्का व अहदियका इला रब्बिका फ़तख्शा फ़अराहुल आयतल कुबरा फ़कज़्ज़ब व असा थुम्मा अदबर यसअ फ़हशर फ़नादा फ़क़ाल अना रब्बुकुमुल आला फ़अख़ज़हुल्लाहु नक़ालल आख़िरत वल ऊला इन फ़ी ज़ालिका लइबरतन लिमन यख़्शा। क्या तुमने मूसा अलैहिस्सलाम की बात नहीं सुनी, कहानी नहीं सुनी, उनका वाक्या नहीं सुना, जब उनके रब ने उन्हें कोहे तूर पे बुलाया और उन्हें हुक्म दिया कि जाओ फिरौन की तरफ, कि वो ताहूत बन गया है, वो बगावत कर चुका है, वो तगा हो गया है। तो फिरौन ने इनकार कर दिया, दूसरी तरफ फिर गया, लोगों को जमा किया और लोगों को कहा कि मैं तुम्हारा रब हूँ। फ़अख़ज़हुल्लाहु नक़ालल आख़िरत वल ऊला, फिर अल्लाह ने उसको अगली पुछली और हरकतों की वजह से उसको पकड़ लिया। इसके अंदर इबरत है जो लोग होश के नाखून लें उनके लिए। तो जब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम दावत लेकर गए थे तो अल्लाह ताला ने ईमान की दौलत हज़रत आसिया अलैहिस्सलाम को नसीब फरमा दी थी कि फिरौन की बीवी होने के बावजूद, एक मलिका होने के बावजूद, उन्होंने मूसा अलैहिस्सलाम को एक ग़ुलाम कौम के बच्चे को पाला पोसा था। और फिर अल्लाह ने उनको तौफीक दी उस नेकी की बदौलत के ईमान ले आई हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के ऊपर, और फिरौन ने ज़ुल्म व सितम शुरू कर दिए। और फिरौन से किसी कैसी कुछ बईद नहीं है कैसा ज़ुल्म किया हो। हमारे पास अथेंटिक रवायात उस बारे में नहीं पहुंची कि जुल्म क्या हुआ था, लेकिन जो नौमौलूद बच्चों को पैदा होते ही ज़बा करवा दिया करता था, एक दो को नहीं पूरी कौम के बच्चों को, उससे क्या बईद है कि वो क्या क्या जुल्म नहीं ढाता होगा। तो अल्लाह ने हज़रत आसिया अलैहिस्सलाम को वो दुआ सिखाई जो फिर अल्लाह ने कोट की कुरान में, रब्बिबनी ली इंदका बैतन फिल जन्ना व नज्जिनी मिन फिरऔन व अमली व नज्जिनी मिनल कौमिल ज़ालिमीन। ऐ अल्लाह, मेरे लिए जन्नत में अपने पास एक घर बना दें और मुझे फिरौन और उसकी हरकतों से निजात अता फरमा दें और मुझे ज़ालिमों की इस बस्ती से निजात अता फरमा दें। तो जब आज के दौर में भी कोई जुल्म में फंस जाए, हिजरत करने की कोशिश करते हुए किसी तकलीफ़ का सामना हो, कहीं ट्रैप हो जाए, तो ये दुआ अल्लाह ने कुरान में सिखा दी। और इस मामले के ऊपर वाज़े तौर पर हम पहले भी सेशन कर चुके हैं और तफसील से बता चुके हैं कि क्या दुआ पढ़नी है, क्या मामलात रखने हैं। लेकिन एक दुआ ऐसी है जो मुझे बाद में याद आई कि जिसके ऊपर अल्लाह ने अपने बंदों को, मोमिनों को गैरत दिलाई है। एक दुआ है हज़रत आसिया की, अल्लाह ने ख़ुद कोट की है। एक दुआ है अस्हाबुल कहफ़ की, कि जिनको अल्लाह ने को ऐसी सपोर्ट दे दी, मौजज़ा कर दिया कि 309 साल तक उनको सुला दिया, बाहर ईमान वाले भर दिए, ईमान फैलता रहा। जब ईमान वाले भर गए, सल्तनतें बदल गईं, मुसलमान बादशाह आ गए, फिर उनको उठाया, बाहर निकाला, अल्लाह ने मौजज़ा कर दिया, 309 साल तक सुला दिया। एक हज़रत आसिया की दुआ है, एक असहाबे कहफ़ की दुआ है कि रब्बना आतिना मिन लदुनका रहमतन व हय्यि लना मिन अमरिना रशदा। सूरह कहफ़ के पहले रुकू में अल्लाह ने बता दी। फिर हज़रत तालूत अलैहिस्सलाम की दुआ है कि रब्बना अफ़रिग़ अलैना सब्रन व सब्बित अक़दामना व अंसुरना अलल क़ौमिल काफ़िरीन। ऐ अल्लाह, हमारे ऊपर सब्र उंडेल दे, हमारे कदमों को जमा दे, हमारे काफ़िरों पर फ़तह अता फ़रमा दे। अल्लाह ने मौजज़ा कर दिया कि एक गुज़रते राहगीर की सूरत में एक नबी को भेज दिया, थे नबी लेकिन राहगीर थे, भेड़ बकरियां चरा रहे थे, अल्लाह ने उनको भेज दिया और जालूत को कत्ल करवा दिया दाऊद अलैहिस्सलाम से, और दाऊद अलैहिस्सलाम को बादशाह बना दिया बाद में, तालूत के बाद अलैहिस्सलाम। एक वो दुआ है हज़रत तालूत अलैहिस्सलाम की, हर दुआ अल्लाह ने सिखाई है, हर एक का अल्लाह ने फिर इफ़ेक्ट और रिज़ल्ट भी बताया है। ईमान ज़रूरी है, ऐसे नहीं, वजीफ़ा नहीं कि इतने लाख दफ़ा पढ़ लो ये हो जाएगा। ईमान के साथ, तलब के साथ, एक दफ़ा भी अल्लाह ताला, बार बार करनी है, मैं ये नहीं कह रहा कि करनी एक दफ़ा ही है,
लेकिन ईमान के साथ, यकीन के साथ, तवक्कुल के साथ, अल्लाह के हवाले मामलात कर देने के साथ, जो एक दफ़ा भी पढ़ी जाएगी वो लाखों करोड़ों दफ़ा बग़ैर ईमान या कमज़ोर ईमान के साथ पढ़े जाने पर भारी होगी। तो लेकिन एक दुआ ऐसी है कि अल्लाह ख़ुद गैरत दिला रहा है ईमान वालों को कि जो कहीं कहीं जुल्म में फंस गया हो, दारुल अमान और हिजरत की तरफ ना आ पा रहा हो, तो जो मौजूद हों अल्लाह उनको गैरत दिला रहा है। वमा लकुम ला तुकातिलून फी सबीलिल्लाह वल मुस्तज़ाफीन मिनर रिजाल वन निसा वल विल्दान। ऐ ईमान वालों, जो हिजरत करके आ चुके हो, जब इजाज़त मिल जाए किताल की, जब स्टेट हो जाए, उससे पहले नहीं, लेकिन समझाने के लिए बता रहा हूँ कि उन स्टेट वालों को अल्लाह ताला गैरत दिला रहा है। वमा लकुम ला तुकातिलून फी सबीलिल्लाह वल मुस्तज़ाफीन मिनर रिजाल वन निसा वल विल्दान। क्या हो गया है तुम्हें कि अल्लाह के रस्ते में किताल करने के लिए नहीं निकलते उन लोगों के लिए कि जो ज़ईफ़ कर दिए गए हैं, मजलूम कर दिए गए हैं, चाहे वो मर्द हों, चाहे वो औरतें हों, चाहे वो बच्चे हों। क्या स्टेट वालों, इस्लामिक हुकूमत वालों, जो इस वक्त पाकिस्तान की स्टेट हो सकती है, ये खिलाफत नहीं, जब तक स्टेट बन नहीं जाती, जब तक खिलाफत अल्लाह ताला पाकिस्तान में कायम नहीं कर देता, कि तुम्हें क्या हो गया है, वमा लकुम ला तुकातिलून, कि तुम निकलते नहीं, जंग करते नहीं अल्लाह के रस्ते में और उन मजलूमों के लिए जो चाहे मर्द हों, चाहे औरतें हों, चाहे बच्चे हों। الذين يقولون, जो अल्लाह कह रहा है मुझसे ये दुआ कर रहे हैं, उस दुआ के नतीजे में अल्लाह ईमान वालों को गैरत दिला रहा है और उनको बता रहा है कि वो मुझसे ये दुआ करते हैं, रब्बना अखरिजना मिन हाज़िहि अल-क़रियति ज़ालिमी अहलुहा वजअल लना मिन लदुनका वलिया वजअल लना मिन लदुनका नसीरा। ये दुआ है कि वो मुझसे ये दुआ कर रहे हैं कि ऐ हमारे रब, हमें इस बस्ती से, इस इलाके से, इस मुल्क से निकाल जिसके रहने वाले जालिम हैं, और हमें अपने जानिब से कोई सपोर्टर, वली या कोई सपोर्टर, कोई हामी, कोई मददगार भेज दे, वजअल लना मिन लदुनका नसीरा, और हमें अपनी जानिब से कोई मददगार भेज दे, कोई सपोर्ट भेज दे, कोई सपोर्टर भेज दे और कोई मददगार भेज दे। ये दुआ जो करते हैं, अल्लाह ताला गैरत दिलाता है ईमान वालों के, तुम्हें क्या हो गया कि वो मुझे ये दुआ कर रहे हैं और तुम लोग जा नहीं रहे उनको छुड़ाने के लिए स्टेट बनने के बाद। लेकिन ये दुआ ऐसी है कि जो कोई किसी मसले में फंस जाए, ट्रैप हो जाए, ना निकल रहा हो और हिजरत करके आना चाह रहा हो, ईमान की दौलत से माला माल हो, तो उसको अल्लाह ताला से ये तलब भी करते रहने चाहिए कि अल्लाह, अभी तूने स्टेट इस्लामिक खिलाफत तो नहीं दी, जब कभी तू देगा तो फिर तो भेज भी देगा अपने बंदों को, जैसे इमाम महदी के लिए मशरिक से फौजें जाएंगी। ये कभी आपने पिक्चर बनाने की कोशिश की है? अब और भी ज्यादा क्लियर होती जा रही है कि पाकिस्तान वालों ने, खसूसन लाहौर वालों ने बेवफाई की इमाम महदी के साथ, उनको मुल्क बदर कर दिया। ऐसी कौमों के साथ अल्लाह ताला फिर उनको झंझोड़ के रख देता है। इमाम महदी में भी गलतियां होंगी, हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम से छोटी सी गलती हुई थी, जब अल्लाह के अज़ाब का फैसला हो जाए तो फिर वो टला नहीं करता, सवाए हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम की कौम के। हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम से अल्लाह ताला ने छोटी सी गलती करा दी, नबी तो पाक होते हैं, छोटी सी गलती अल्लाह ने करा दी और वो बस इतना हुआ कि अल्लाह के अज़ाब का फैसला हो चुका था, अभी हुक्म नहीं आया था उनको बस्ती से बाहर जाने का, वो चले गए। अल्लाह ताला ने उसको बहाना बना दिया, हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम को एक आजमाइश में मुबतला कर दिया, मछली ने उनको निगल लिया और उधर बस्ती के ऊपर आग के बादल लहराने लगे और उनको समझ आ गई कि हमने ये गलत कर दिया है। ये वाकई अल्लाह के नबी थे, उनके जाते ही हमारे ऊपर अजाब आने लग गया जैसे उन्होंने कहा था। वो सब के सब निकल आए और अल्लाह से तौबा करने लगे। अल्लाह ने उस गलती का बहाना बनाकर इनको माफ़ कर दिया। हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम वापस आ गए, कौम को अल्लाह ताला ने बख्श दिया, हदायत दे दी। हमारी रहमत है, हमारे ऊपर अल्लाह की रहमत है कि अल्लाह ताला ने इमाम महदी के अंदर कमियाँ कोताहियाँ रखी हैं। फ़िलहाल जमात और जुमे का बंदोबस्त नहीं कर रहे, आपको रिक्वायर्ड है, लोगों को रिक्वायर्ड है कि दाढ़ी नहीं है, अल्लाह को नहीं होगा रिक्वायर्ड। लेकिन जो भी मसले हैं, बहरहाल ये बात तो है कि कमियां कोताहियां युस्लिहुल्लाहु फी लैला वाली रात अभी नहीं आई, लेकिन पाकिस्तान वालों ने, खसूसन लाहौर वालों ने उनके साथ जुल्म और ज़्यादती करके, उनके साथ वफा न करके उनको निकाल दिया। पहले तो मैं इस बात को छुपाता रहा, अब तो ये
आ गई है, क्योंकि मंजर आम पर कि उन्हें फिर मुल्क से बाहर जाना पड़ा। तो अब पाकिस्तान के ऊपर, खसूसन लाहौर वालों के ऊपर अल्लाह के अजाब के कोड़े बरसना शुरू हो गए हैं। देख लें कल क्या हुआ है, कल बारिश और सैलाब की अभी खबर नहीं आई थी, उससे पहले अल्लाह ताला ने दिखाया कि लाहौर के ऊपर ये बारिश का अजाब आता है, और फिर इस्तग़फ़ार करने का इशारा फरमाया अल्लाह ने। तो ये नहीं कि सिर्फ लाहौर वालों के ऊपर, सब का काम आता है। उठ के मुझे पता चला कि ये तो ये हो गया लाहौर में, खबर तो बाद में आई। तो इस्तग़फ़ार का बंदोबस्त इल्तज़ाम लाजमी सब लोग पकड़ें और अल्लाह ताला से रुजू करें कि अल्लाह हमने तेरे बंदे से बेवफाई कर दी। बहरहाल पिक्चर की बात कर रहा था कि पिक्चर ये बन रही है कि अब मुल्क बदर कर दिया गया है इमाम मादी को, कभी एक जगह कभी दूसरी की जगह कभी तीसरी जगह। अब वो बताएं ना, वो इमाम मादी जो इधर भी कभी उधर, कभी एक घर कभी दूसरे घर, कभी एक मुल्क कभी दूसरे मुल्क, कभी एक करिया कभी दूसरे करिया, कभी एक बस्ती कभी दूसरे बस्ती, और ये कह रहे हैं कि मैं नहीं हूँ इमाम मादी। लोग उनको निकाल रहे हैं, जहाँ जा रहे हैं आप इमाम मादी, आप इमाम मादी, आप इमाम मादी हैं। मलेशिया से सिलसिला शुरू हुआ इंडोनेशिया, और जहाँ पर अल्लाह को मंजूर होगा वो दिन फिर वहाँ जा के पहुँचेगा कि वो मदीना में पहुँच जाएँगे और लोग उनको निकालेंगे। जब वहाँ पर फितना पहुँच चुका होगा, खलीफा के बेटों में तजाद हो चुका होगा, किताल हो रहा होगा, जंगें सिविल वॉर शहरों के अंदर मदीना और मक्का तक पहुंच चुकी होगी, फिर वहां उन्हें कुछ लोग निकालेंगे कि आए आप इमाम मादी हैं, वो कहेंगे नहीं है। और उनको वहां पे जब वो पहचान लिए जाएंगे और वो बैत कर लेंगे, इमाम मादी तो अकेले थे, अभी घर से भी नहीं निकल रहे थे, तो वो खिलाफत कैसे मिल जाएगी। ये अब पिक्चर क्लियर हो रही है। सुम्मा तत्लु आयात सूदी मिन क़िबल अल-मशरिक, फिर खिलाफत की तरफ से अल्लाह ताला भेजेगा अपने बंदों को, काले झंडे वालों को, उनकी नुसरत के लिए, और ये उनकी उनकी तलब होगी, उनकी दुआ होगी। फिर अल्लाह ताला उनको, काले झंडे वालों को, खिलाफत वालों को गैरत दिलाएगा, तब इजाज़त देगा। वमा लकुम ला तुकातिलून फी सबीलिल्लाह वल मुस्तज़ाफीन मिन अर-रिजाल वन निसाई वल विल्दान, के क्या हो गया तुम्हें, तुम निकल ही नहीं रहे इमाम मादी की मदद के लिए, चाहे वो मर्द हो, मिन अर-रिजाल वन निसा, चाहे वो औरतें हों चाहे वो बच्चे हों, कोई भी हों। फिर अल्लाह हुक्म देगा, फिर वो यहाँ से काफ़िले चलेंगे और अल्लाह ताला अल्लाह की ज़मीन पर अपना निज़ाम कायम करने का बंदोबस्त फरमाएगा। हदीस शरीफ में आता है कि वो अपना हक तलब करेंगे काले झंडे वाले। हक क्या है? खिलाफत अल जमा, अल्लाह की रस्सी जिसको अल्लाह ने दी है, उसका हक है कि वो पहचान चुका है इमाम मादी को, वो हुकूमत उनके हवाले करवाए जब स्टेट कायम हो जाए। अभी की नहीं बात कर रहा, इंशाल्लाह पाकिस्तान में जब खिलाफत कायम हो जाएगी तो फिर पाकिस्तान की स्टेट ये काम करेगी, फिर वो हक दिलवाया जाएगा, इमाम मादी के हवाले करवाया जाएगा। अल्लाह ताला हम सब को तौफीक दे कि हमारे इस काम को अल्लाह ताला उस सिलसिले में कबूल कर ले, और इसमें हमें कोई शक ना रहे कि ये बेशक उसी सिलसिले में काम है। चाहे जितनी मर्ज़ी आजमाशें आएँ, जितनी मर्ज़ी कन्फ्यूजन आएँ, जिसके दिल में ईमान है अल्लाह ताला उसको फितने दज्जाल से भी महफूज रखेगा, उसको अल्लाह ताला आजमाइशों से भी महफूज रखेगा। और जो कन्फ्यूज़ हो जाता है, कन्फ्यूज़ हो जाता है, फितने में पड़ जाता है, वो अपनी मुनाफ़िकत चेक करे, क्या वजह कि अल्लाह ने उसको फितने के हवाले होने दिया। वमैया तवक्कल अल्लाह फ़ाहुवा हस्बु, क्या वजह कि अल्लाह ने वादा किया हुआ है कि अल्लाह पे तवक्कल करने वालों को अल्लाह काफ़ी हो जाएगा, अल्लाह ताला क्यों उसको फितने के हवाले कर रहा है। वो अपने गरेबान में झांके, उसके दिल में कौन सी मैल थी जिस पे आकर फितने की गंदी मक्खी बैठी। अपने दिल को शीशे की तरह साफ कर ले, फितना छू के भी नहीं गुजरेगा, शक में पड़ेगा ही नहीं। वो जो इमाम मादी के दाएं बाएं इसलिए फिर रहा है कि कल उसको पता चल गया कि इन्होंने कल ये बन जाना है, वो बन जाना है, तो मुझे भी शायद कोहदा मिल जाए, मुझे भी कोई फ़ायदा हो जाए, या आज भी कुछ लोग देखेंगे जी मैं बड़ा नेक हूँ या पहुँचा हुआ हूँ, तो उसने फितरे में मुबतला होना है। वो शख्स जिसको अल्लाह ताला बड़े शुरू में लेकर आया था वो इंडोनेशिया से यहाँ पर, और बड़ा सबसे पहले मैंने उसको रिसीव किया था यहाँ पे, इतना सपोर्ट किया था, ठहराया, खिलाया, जो भी अल्लाह ने खिलाया, लेकिन हमने उसकी मेहमान नवाजी की, इंटरव्यूज़ किए और पता नहीं क्या क्या किया, घुमाया फिराया,
اور جب میں نے اس کے منہ سے چاہے اس نے مذاق کیا, میں نے اس کے منہ سے یہ بات سنی کہ امام مہدی کو اللہ تعالیٰ پاکستان کا صدر بنا دے گا تو میں انڈونیشیا کا بن جاؤں گا, اسی وقت سمجھ گیا تھا کہ یہ نہیں رہے گا. جس کے دل میں یہ فتنہ یا دنیا یا کوئی بھی طلب ہو, آج دشمنوں میں ہے وہ. جس کے دل میں یہ طلب ہو کہ کل میں کچھ بن جاؤں گا, مجھے کو وزارت مل جائے گی, مجھے کو صدارت مل جائے گی, مجھے کو دولت مل جائے گی, میری کو خواہشیں پوری ہو جائیں گی, یا میری واہ واہ آج ہو رہی ہے یا بعد میں ہو جائے گی, پھر اس نے فتنے میں مبتلا ہونا ہے, پھر اللہ نے اس کو فتنے کے حوالے کر دینا ہے, پھر چاہے قسمیں کھا کھا کے اویس نصیر کہہ رہا ہو کہ جو بات کہہ رہا ہوں اللہ تعالیٰ کی طرف سے کہہ رہا ہوں, اس کو ایمان کے فی قلوبہم مرض فزادہم اللہ مرضا, پھر ہوتا ہے دل میں مرض اور اللہ مرض بڑھا دیتا ہے. پھر اس نے یہی کہنا ہے 20 جنوری والا فراڈیا ہے اویس, پھر اس نے یہی کہنا ہے کہ اویس نصیر جھوٹا ہے, کذاب ہے, مخالف ہے, فلاں ہے. دل کو پاک کرو, اللہ تعالیٰ فتنے کو قریب بھی نہیں آنے دے گا انشاءاللہ. اور جو آزمائش ہمیں اس وقت درپیش ہے وہ اللہ کی رحمت ہے, بہت بڑی رحمت ہے. اگر میں اور آپ دلی میں ہوتے, چھوڑیں راجستھان کو, چھوڑیں کسی کیرالا کی بیکورڈ علاقے کو, دلی میں بھی ہوتے اور آپ یہ بات کرتے تو وہ ہندو آپ کو چھوڑ دیتے, آپ کے عورتوں اور بچوں کو نیزوں پہ نہ نچاتے تو آپ مجھے بتائیں. اللہ کی رحمت ہے کہ آپ کو ادھر آزما رہا ہے. پاکستان کی سٹیٹ ہے, اللہ نے اجازت دی ہوئی ہے کہ دین کی تبلیغ کا بندوبست ہے, یہاں پہ آپ خلافت کی طرف بلا سکتے ہیں, دین کی طرف بلا سکتے ہیں. تو حسب الناس ان یترکوا ان یقولوا آمنا وهم لا یفتنون, آزمانا تو ہے نا اللہ تعالیٰ نے. اللہ کی رحمت ہے کہ کسی ہلکی سی آزمائش سے آزما لیتا ہے, کنفیوژن سے آزما لیتا ہے, اور بعض اوقات امام مہدی کے کسی حکم سے آزما لیتا ہے. اپنے دل کو دیکھو کہ اپنے دل میں کیا منافقت تھی کہ جس کی وجہ سے میں اس فتنے میں مبتلا ہوا. ایمان مانگو, اور یہ آج نہیں بارہا پہلے بھی ہو چکا ہے. یہ بڑا برا لگتا ہے اپنے منہ میاں مٹھو بننا, اس لیے میں نہیں بتاتا, لیکن پھر ترس آتا ہے کہ لوگ فتنوں میں پڑ رہے ہیں. یہ آج نہیں ہوا, پہلے بھی ہو چکا ہے کہ اگر کسی نے امام مہدی کو خوش کرنے کے لیے اویس نصیر کی مخالفت کر دی, بعد میں امام مہدی نے بات بھی کرنا پسند نہیں کی اس سے, اور یہ بعد میں بھی ہونا ہے. ابھی لکھ لیں, ابھی چند دن پہلے کی بات ہے, وہ پھر میں آپ کو تفصیل سے بتاؤں گا انشاءاللہ. نماز کا وقت ہے, فجر کے کسی سیشن میں یا بعد میں انشاءاللہ. کہ اصل میں جو اللہ نے ایک خفیہ ٹریک رکھا ہوا ہے نا, وہ نہیں سمجھ آئے گی فتنے والوں کو, وہ نہیں سمجھ آئے گی. اللہ تعالیٰ اپنے عالم میں ملاقات بھی کرواتا رہتا ہے, دکھاتا بھی رہتا ہے کہ اویس نصیر کا اور امام مہدی کا کیا معاملہ ہے. اب ضروری ہے کہ میں آ کے بتاؤں اللہ جس کو آزما رہا ہے آزماتا رہے, مجھے کیا ہے؟ نہ اپنے دل میں کھوٹ رکھے. اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین والمسلمات. اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آلہ وصحابہ وعلی بیتی مجمعین. گرمیوں میں اگست کے بعد انشاءاللہ ہم وقت تھوڑا سا پہلے لائیں گے, جب تک سخت گرمی ہے. حدیث میں حکم ہے کہ گرمی کی شدت کو کم ہونے دیا کرو, پھر زہر کی نماز پڑھا کرو. اوکما قال والصلاۃ والسلام علی سیدنا محمد.